आज हम कहाँ पर है? आज हम हैं जाफराबादी भैंसों के फार्म पर। यहाँ पर आप देख सकते हो 60 से 70 भैंसे हैं। इनको क्या खिलाते हैं वो आज की इस वीडियो पर आपको दिखाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी फीडिंग यहाँ पर तैयार हो रही है। जानते हैं इनसे ही सर क्या क्या खिला रहे हैं आप? गेहूं का चारा है, मकई का चारा और एक खोल का। हाँ हाँ, तो कितनी कितनी मात्रा में दे रहे हैं अभी आप? 3.5 किलो सब मिला के। अच्छा, 3.5 किलो। यहाँ पर आप देख सकते हो कांटा भी लगाया गया है और उसे माप कर भैंसों को दिया जा रहा है। देख सकते हो कितना जबरदस्त सिस्टम है। आपके यहाँ कौन सा सिस्टम है कमेंट करके बताइए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें फॉलो और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।